किन्ने पैसे लाए सुशी साहब? किन्ने पैसे लाए जी? भी लाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, की हाल है? ठीक ठाक? उम्मीद करना तुम सारे ठीक ठाक होने। तो अज हमेर वाली व्लॉग स्टार्ट करने हमेर वाली तुहानू अज अपने घर का टूर तो अपने डेरे फार्म जी तब्दीली आई वो तो जी मेरी मक्की माशाल्लाह कि खूबसूरत हो गई हुई है। खाद खुद पई, मेहनत किया, फल दिता अल्लाह ने। तो वेखो तुसीं हुण यार वेख लो मेरे हाथ च रेशा पै गया, हाथ भी सीधा होंदा है। तुहानू मैं अपना डेरा Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. सही गल है। मेरे ना हाथ च रेशा पै गया, बहुत दर्द हो रही है। टीका लवाने यह डेरा तुहानू हाथ है। पहला असी वो बाड़ा को नहीं बनाया, माल बंदी होंदा सी, हुण खुला छड़िया, तब्दीली आई हुई, पैसे लाए ने ते हुण निज़ाम तब्दील होया। ते हुण तुहानू जाके घर विखाना अपना मेरा घर जिहड़ा अल्लाह ताला ने मैनू दित्ता है, जिहने मैनू बना के दित्ता है, मैं बनाया है। घर वेखना जे ते तितरियां वेखो। And don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. ਇਹ जे मेरी मजली जिन्होंने भाई सिर सिर टोर के आया, भाई दरिया चो आया तो सारी साइड डुब गई, ऐ भी डुब गई। यह भाई है सवार का। मोटी हो गई है, तेन दौड़ना छोड़ना की दौड़ पै गई है। तो मैं तेन ऐसी दौड़ नहीं विखा सकता, तेन यह बंदा दौड़ विखाया मेरे से मतलब कमजा वान। हमारे दवाखाने ने देसी जड़ी बूटियों से मेरे भाई देसी मंजन तैयार किए हैं भाईजान, दांत के दर्द के लिए और दांत की सफाई के लिए। मेरे भाई दांत का सिगरेट अखबार खालियाँ पुराने गंदे दांत कैमरे का खुश होते नहीं जंगल होटल साड़ी वीडियो बनती हुई ले लें वीडियो बनाना नहीं साथ। अस्सलाम वालेकुम। डेरे तो बाद आया मैं पाकिस्तान दी ने बड़ी सब तो बड़ी मंडी है, लुट्टन मंडी है। तो मेरे वाला मार उधर की मंडी वहां दिया यार, मंडी बाद वहाने मंडी वेखनी उन्होंने। अच्छा
लुड्डन की सब तो वड्डी मंडी खलोई इत्थे चांद नवाब। लुड्डन की सब तो वड्डी मंडी बुखार चढ़िया हत्थ रेशा पिया बंदे लैंदा नाश्ता नुश्ता नहीं किया बुखार चढ़िया हूँ तो ਅਸੀਂ ਆ ਲੇਲਾ ਵੇਚਣ ਆਏ ਆਂ ਡੀ ਵੱਡੀ ਮੰਡੀ 'ਚ ਵੇਖ ਲਓ। ਮੇਲਾ ਮੰਡੀ ਮੈਚੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਆਪਣੇ ਨਾਂ ਦੀ ਚੱਡੀ ਫੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਆਪ ਪੀਓ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪਿਓ ਅੱਜ ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਪੀਓ ਮਿੱਠੇ ਵਾਲਾ ਜੂਸ ਪੀਓ ਮਿੱਠੇ ਕੁਲੈਨ ਪੀਓ ਮਿੱਠੇ ਜਾਨ ਦੀ ਸੇਕ ਬਹਾਰ ਦਾ ਵੈਰੀ ਮਲੇਰੀਆ ਦਾ ਕਾਤਲ ਛੋਟਾ ਗਲਾਸ ਪੀਓ ਵੱਡਾ ਗਲਾਸ ਪੀਓ ਦਾਦੇ ਰਾਂ ਨੂੰ ਗਲਾਸ ਦਿਓ ਜੀ। आज एक छोटा सा बच्चा आ रहा है बच्चा बिल्कुल छोटा सा इन छोटा गिलास दो जी लाले रंग बड़ा गिलास दो जी बड़ा जूस पियो आज प्यासो पियो इंशाल्लाह पगड़ी वाला गिलास भूल जाओगे छोटा गिलास छोटा गिलास पियो बड़ा गिलास पियो इंशाल्लाह पगड़ी वाला गिलास भूल जाओगे आज प्यासो पियो खाने पीने वाली पियो उस वाली पियो बार बार पियो खाने तो गिलास नहीं तो खजू नहीं मेरा करेगा तो ठंडा हो जे तो किसी न रज रज के पेट जंग मुआसर तो मनाने जब सोने मोहम्मद आके आए उम्मत मेरी चारों कलियां मेरिया चिक्कड़ भरिया मेला देखने वास्ते आए मेरे हाजमेदार मुझे खाने करो माँ जो सेवा करो माँ जो बेले में ख्याल करो ये किसी में ख्याल करो। किन्ने पैसे लाए सुशी साहब किन्ने पैसे लाए जी भी लाओ। पाकिस्तान के यादगार मेले मंडियों के हाल सुधार हाल मजदूर कारीगर दाया नदीम शहर सिद्धत में रहता हर मेला मंडी बैठ के जाता है तुम्हारे दोस्त लगता है से बदामा का छोटा किया सर जी साडा लेला नहीं विकदा पिया ते तुहाडी बड़ी मेहरबानी बुखार चढ़ गया धक्के खांदा इत्थे लै लो घर यार लेला लैना किसे मैं सौन लगा इत्थे यार बाजार है देख लो क्या मेरा घर है जिंदरा लगा हुआ जिंदरा खोलो लगा जी मेरा घर तो मंजी भी उत्थे पई पक्खा उत्थे पिया दो दो गड्डियां आ गई ने इत्थे ते दो ही किसे दियां ने क्योंकि इत्थे सिर्फ कल्ला मैं ही रहना इस बड़े जे घर च। हूँ तुहानूं मैं अंदरों खाना है वाशरूम है मेरा हाल है सारा LCD लवाई हुई है सोफे ने बोतलां पईयां ने यह भी वाशरूम है मर्सीबल मोटर लगी तो मैं एक कह रूम है ये पेटियां पईयां ने मेरे वाल साहब दियां वालदा दियां ते कह रूम है वो किचन है वो एक रूम है अज अल्लाह का शुक्र है तो मेरा घर है ते मैं मेरी मजली है तो यकीन करो हूँ दवाई लैके आया मैं बुखार चढ़ गया खा खा के ना रेशा पै गया तो बुखार चढ़ गया 102 के बुखार से तो लुड्डन मंडी उत्थे गया उत्थे बहुत वड्डी मंडी लेला भी नहीं साडा विकिया घंटा उत्थे बह रहे बहुत बुखार चढ़िया से मैनू तो मेरा तुहानूं घर अच्छा लगा होएगा उत्ते भी कुछ भी नहीं है सिर्फ पौड़ियां उत्ते तुहानूं भी विखा देना है किचन है पौड़ियां उत्ते सिर्फ छत पई हुई है बाकी तो खुला ही है बाहर तो मैं तुहाडा हमैर अली तो अज का व्लॉग खत्म करने मिलने किसी नैक्सट व्लॉग मैं हम दवाई खा ला बहुत बुखार चढ़िया तेज अल्लाह हाफिज़ दुआ कर अल्लाह शफा दे।